analyzed and told you about the expected cutoff. I told you about different sections, what was a good attempt. I also delve upon the CLAT UG PG paper along with the UG one. And we understood that it was moderate to difficult, but on an overall average, it was moderate. What's good to talk about today is that the paper as CLAT Consortium press release is stated that it was glitch free. There were minimum glitches. Yes, I heard about them. I told you in yesterday's session as well. But the type of glitches which were they were very, very less than it used to be in common law admission test. And considering that it was a center-based test made and it is done during the time of COVID, all kudos to the CLAT Consortium for doing it so well this year. Again, what CLAT Consortium I stated, let me take you through their press release. I think I have with me. Just give me a moment and I will be sharing with you the press release. Yeah. So CLAT Consortium stated that there were 75,183 candidates who applied for common law admission test. This means there are 68,833 downloaded the admit card. Out of this, 86.20% appeared for test, which is considerably good number, considering कि हाँ लगभग इतने लोग ही अपेयर होते हैं हर साल. वो नंबर आखिरी में वहीं आ गया. Despite CLAT Consortium in earlier notion saying that this is going to be the biggest CLAT ever, but it came down to the what has always been the case with the numbers. But again, the university's numbering we can see is 20. It was for 22, and including NLSI of Bangalore. Now that I can say. Okay, that being said, they stated that they made a center for even a single candidate who did not appear in Lakshadweep. That's a very, very good way to conduct the exam as far as this year goes. That they in fact worked for this particular they worked for this particular kid as well. There were questions raised for the people who were suffering from COVID, and that's a particular different issue. We'll not cover it today. Apart from that, yes, they also updated a particular notice with respect to inviting objections. This will be dealt by Brijbhan. Those questions where the objections can be raised. What I can tell you exactly is there is no such ambiguity in the section of legal aptitude. The legal aptitude was lengthy, yes. The paper was the questions weren't that tough. Yes, I can say that. Most of the passages you can actually find in the mocks of Project Maverick, and will come up with a note on this, which mock test, which paragraph had those questions. I remember it very clearly that all those topics were covered. Also, when it comes down to the IR, we covered it very significantly in the GK session with Abhinav Singh Negi. But some other day, we will be talking about how much right and wrong that came to the point. Objections can be raised by the end of this day by 12 or midnight. They say that that can be only be done by going to your CLAT account. They will not agree with the emails or phone calls. That if you want your faculties or your mentors to file an objections and you've been coming up around, so they can't do it for that matter. So you have to do it. You can consult them for that matter. And the final key will be published on 3rd of October 2020. That's a good thing. Now that being said, and we talked about the this objection thing and the press release. Now let's come down to the paper. The paper. Let's start with the UG section first, and see common law admission test. This is a PG one. Let me take you through the UG one. So, in the UG one, we start with English, and it was like a very free flow of English. कोई भी ऐसी कोई खास दिक्कत नहीं आई जो मतलब लेट्स नॉट इवन गो इनटू द रीड की किस टॉपिक के ऊपर बेस्ड था क्लाइमेट चेंज के ऊपर. यू हैव बीन रीडिंग ऑल दोस आर्टिकल्स ऑन क्लाइमेट चेंज फॉर दैट मैटर. You have been covering up these issues in for preparing for general knowledge as well. So, कोई ऐसा मतलब कोई ऐसा पैसेज नहीं था जो आपके ऊपर से बाउंस कर जाए. क्लाइमेट चेंज एवरीबडी इज अवेयर ऑफ. यू नो एनवायरमेंटल द न्यूज हैज बीन कमिंग आउट. एनवायरमेंटल इंपैक्ट असेसमेंट दे हैव बीन कमिंग अराउंड द न्यूज ऑफ फॉरेस्ट कवर. वी हैव बीन हियरिंग दिस रामसे कन्वेंशन फॉर दैट मैटर. सो इन्वायरमेंटल न्यूज पे था और एनजीटी के कुछ डिसीजन थे, इसकी वजह से आप इन्वायरमेंट को कवर कर ही रहे थे. ठीक है.
Now, Boys Locker Room, again, it was in issues. You would have read about this. Even if you were doing some other thing during preparation flat, you were going to the you were going through Instagram, or you were going through the Telegram channels, or you were even watching news, and that too even with some news channels which don't give you the news. Then also you could have understood this particular topic. And so ye bhi kuch upar se nahi tha. And see, they covered it from Times of India. The editorial published in Times of India. So we have been saying that everybody, not including me, have been saying read the editorial of the Hindu, read the editorial of the Indian Express. And what you see in flat is that they take a editorial published in Times of India. So yeah, I remember one of the kids asked that Times of India pad sakte hain ki nahi. Now I can say yes, pad sakte hain. Theek hai. So the next one was like, ये जो पैसेज था कैट पर के ऊपर, आई रिमेंबर वन दिस काइंड ऑफ अ डिस्कशन बीइंग डन बाय धोनी मैम, समवॉट रिलेटेड टू क्लोज क्लोज टू दिस पर्टिकुलर नोशन कि भाई ऐसा ऐसा होता है. और ये प्योर इंग्लिश का पैसेज है, प्योर इंग्लिश का पैसेज. मतलब जो हम लोग टेंथ में और ट्वेल्थ के इंग्लिश में जो कंपलसरी पेपर में हम लोग करते रहते हैं ना आरसी, ये पूरा वही है. ठीक है, शॉर्ट स्टोरी लिया गया है, तो वही स्कूल वाले लेवल का पेपर है. ठीक है, एंड इसमें अगर तुम देखो तो मीनिंग पूछी गई है, फॉलोइंग सजेस्ट द सिनोनिम्स. ठीक है, तो वही पेपर इंग्लिश वाले सेक्शन में कुछ भी ऐसा नहीं है जो आपको एक तरफ से अलग टाइप का एक दे रहा हो. फिगर ऑफ स्पीच के ऊपर मैंने कल ही बताया था, क्वेश्चन आए थे. ठीक है, मोटिव देखो, पूरी ग्रामर को भी इंक्लूड किया है आरसी के अंदर, जो कि हम लोग का नोशन था. जो क्लासेस भी हुई हैं उसमें जो तुम देखोगे तो धोनी मैम ने आरसी लिया है, लेकिन आरसी के साथ एक टॉपिक भी लिया है. अगर तुम अपने एलएमएस पे जाओगे तुम्हें ये सारे टॉपिक मिल जाएंगे फॉर दैट मैटर, या मॉक में तो है ही. तो ऑथर क्या एम्प्लाई करता है, ये तो एक वो है जो मतलब सबको बताए कि ये तो आने ही थे. ठीक है, नेक्स्ट वन वॉज आई एम लूजिंग माई इंटरेस्ट इन ह्यूमन बींग इन द सिग्निफिकेंस ऑफ देयर लाइफ. अगेन अगेन इट इज समथिंग ऑफ वेरी वेरी क्लोज टू, मतलब जो इंग्लिश का बिल्कुल एक नोशन, इंग्लिश जैसी प्रिपरेशन करने को बोली जाती है, जैसे पैसेजेस दिए गए हैं आप लोगों को सब वैसे ही शॉर्ट स्टोरी से है. सो इसमें ये नहीं कह सकते थे कि ये तुमने स्टोरी पढ़ी होगी या किसी ने पढ़ा दी होगी तुम्हें, ऐसा कुछ भी नहीं है कि कोई कह दे कि नहीं नहीं मैं तो ये बोला था ये स्टोरी पढ़ लेना, शॉर्ट स्टोरी हमारी लाइब्रेरी में रखी थी इस वजह से आ गई, ऐसा कुछ भी नहीं है. ठीक है, चलो आगे चलते हैं. स्ट्रेंजेस्ट मर्डर, अगेन इफ यू लुक इनटू दिस, इंग्लिश का पूरा पैसेज लगता है, इंग्लिश का ही पूरा है. और एक्सेप्ट फ्रॉम द केस फॉर द डिफेंस द ग्राहम ग्रीन, ठीक है, अगेन प्योरली इंग्लिश वाला सेक्शन है, कुछ भी कहने की इसमें जरूरत नहीं है. फिलिंग द ब्लैंक्स भी पूछे गए हैं, मीनिंग पैसेज से निकालने की. तो 10th 12th में जो तुम इंग्लिश करके आए उससे कुछ भी अलग नहीं है. ये सेक्शन इंग्लिश का कोई भी कर सकता है, स्टेटिंग फॉर दैट वेदर दे आर प्रिपेरिंग फॉर क्लैट और नॉट, दे कैन इफ दे आर फ्रॉम एटलीस्ट आई कैन सी फॉर आईसीएससी बोर्ड being the student of that they will be able to do it. Same goes for CBSE as well as for other boards. ठीक है, प्योर मतलब प्योर इंग्लिश सेक्शन. COVID-19 हम लोग सुनते रहे यार, COVID-19 अब अगर किसी ने क्लैट का पेपर देने को गया हो, उसे COVID-19 टर्म ना पता हो, या टेलीमेडिसिन सोसाइटी ना पता हो, या इस टाइप का एक दो आर्टिकल ना पढ़ लिया हो, ठीक है, तो फिर क्या ही तैयारी हुई थी. ठीक है, तो ये सारी न्यूज़ पे चली थी. और ये देखो द हिंदू से है, सो एक्सपेक्टेड लाइन्स पे हिंदू से आना बनता भी है क्योंकि सब लोग हिंदू ही पढ़ रहे थे. So this is from the editorial published in Hindu, and I hope every, and this is very recent, April का है. ठीक है, so good thing about this is कि अभी recently का ही है और लोगों ने पढ़ा है, क्योंकि COVID से तो हम कहते ही रहेंगे कुछ ना कुछ तो आएगा और आगे चल के भी आएगा. अब करंट अफेयर्स की बात कर लेते हैं, और करंट अफेयर्स की बात करते हैं तो आई थिंक दिस इंटायर पैसेज वॉज इज टेकन फ्रॉम हिंदुस्तान टाइम्स, रिटन बाय राजीव जायसवाल, रिसेंट, वेरी रिसेंट, 15th August, यू सी दैट. आत्मनिर्भर भारत, अब इसमें बिल्कुल बहुत ही आइकॉनिक टर्म्स, FDI, मेक इन इंडिया, वोकल फॉर लोकल, आत्मनिर्भर भारत, नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन, ठीक है, ये सारे टर्म्स वो हैं, 5 trillion इकॉनमी बना देना. ये मतलब अगर तुमने किसी भी बीजेपी लीडर्स को कभी भी सुन लिया हो, मतलब अगर उनको भी नहीं सुना हो किसी न्यूज़ रिपोर्टर को भी सुन लिया हो, तो तुम्हें ये सारे टर्म पता होंगे. ठीक है, इसके लिए ज़रूरी नहीं गवर्नमेंट ने बताया हो. ठीक है, जो सपाट, बट दिस इज वॉट दी मन की बात, कोई भी अगर तुमने सुन लिया हो गलती से नहीं, मतलब जानबूझ के, तो तब भी तुम्हें बताओ होगा, तुम्हें न्यूज़ आर्टिकल से बताओ होगा, तुम्हें अर्णब गोस्वामी ने बताया होगा, तुम्हें सब ने बताया होगा ये सारी चीज़ें, ये सब हो रहा है दुनिया में. ठीक है, तो लगभग वही है. ठीक है, अब इसमें क्या है, इसमें एक एक क्वेश्चन है जिसके ऊपर कुछ कंटेंशंस हैं, वो ब्रिजभान डील कर रहेगा अभी थोड़ी देर में. 35th क्वेश्चन, अ लॉट ऑफ पीपल हैव बीन टेक्सिंग मी सर, 35 35. यार एक चीज़ देखने की बात है, जब भी तुम इसे सर्च करोगे एंड ब्रिजभान विल कमेंट ऑन दिस, दैट इन द लेटर पार्ट इफ यू सी the entire discussion is on
The entire discussion is what is the ratio of such expenditure, if you can see, ठीक है, ये रेशियो ऑफ सच एक्सपेंडिचर की बात कर रहा है, परसेंटेज की नहीं बात कर रहा है। तो ये चीज अपन को ध्यान रखनी है कि यहाँ पे वर्ड रेशियो लिखा हुआ है 35th में, ठीक है। आई होप ये अब तुम लोगों नोट कर लिया हो कि यहाँ पे रेशियो की बात हो रही है। अच्छा, अब इससे आगे चलते हैं। एनलैट याद आ रहा है? एनलैट की अगर बात करें तो इकोनॉमिक्स का बहुत बहुत ज्यादा सेक्शन आपने देखा। हम तो बोलने भी लगे कि भाई ऐसा लग रहा है कि किसी इकोनॉमिक्स में पेपर बना दिया है, ठीक है। सेंट्रल बैंक, फिर से वही इकोनॉमिक्स वाली चीजें आ गई हैं, ठीक है। इकोनॉमिक्स के ऊपर सेशन भी किया था नेगी सर ने, और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के ओपन मार्केट ऑपरेशन। अब ये टेकन प्रिंट से लिया गया है, ये कोई ऐसा पैसेज नहीं है जो कोई बोले कि नहीं नहीं ये तो हमने पढ़ा, ये हमने पढ़ा था या मैंने तुम्हें बोला था, ये वाला ही पैसेज जाके पढ़ लो। इस अगेन दैट थोड़ा सा एक जो जो उसकी ऑर्थोडॉक्स फील थी, जो सैम्पल पेपर में उसने हमें फील दी कि सैम्पल पेपर ऐसा आएगा, बहुत हम लोगों को लग रहा था बहुत ही ईजी चल रहा है, फ्री फ्लोइंग है, वैसा कुछ नहीं है। अभी पैसेज किसी को भी पढ़ना हो यार, जिसने पहली बार पैसेज पढ़ रहा हो तो ध्यान से पढ़ेगा जीके के लिए, ठीक है। अनटिल अनलेस यू अप्लाई द ट्रिक व्हिच आई हैव टोल्ड यू इन जीके और रिजवान हैज टोल्ड यू, कम डायरेक्टली टू द क्वेश्चन, ठीक है। क्वेश्चन में डेटा आता है तो आता है, एक बार देख लो ऊपर, अगर वो गिवन होगा तो गिवन होने के चांसेस बहुत कम है क्योंकि इसमें फिल इन द ब्लैंक्स नोशन में आता है। अगर तुम्हें पैसेज देखे याद आ जाए तो जाके पढ़ लो, ठीक है, वरना आता है या नहीं आता है, सिंपल जीके में हमेशा यही फंडा रहा है। आरबीआई के बारे में बात हुई, ओपन मार्केट ऑपरेशंस के बारे में बात हुई, रेपो रेट रिवर्स रेपो रेट कवर्ड बाय नेगी सर, ठीक है। सो ये सारी चीज़ें अब रिप्लेस, अब देखो डेटा है, आता है तो आता है, ठीक है, अब तुम इसमें कुछ भी नहीं कर सकते, ठीक है। ये पैसे मुझे कंपैरेटिवली, शायद ये भी रीज़न हो सकता है कि आई डोंट रीड द इकोनॉमिक्स पार्ट बिकॉज मैं उसे समझता हूँ कि बैंकिंग का है, बट यहाँ पे आया, और शायद अगर मैं पेपर दे रहा होता तो ये मेरे बस की तो बात नहीं, ठीक है। So a lot of kids got into that segment also कि सर ये थोड़ा सा आउट ऑफ ब्लू था, एंड आई बिलीव इट इज़ इट वॉज आउट ऑफ ब्लू, ठीक है। आप जितना भी पढ़े लिखे हो, आप इस टाइप के डेटास नहीं याद कर सकते। वॉट इज़ द नोटिफाइड अमाउंट फॉर सम ऑफर्ड बाई आर बी आई एंड द मेजर्स फॉर फॉरन एक्सचेंज का, मतलब आई डोंट बिलीव, मतलब कोई भी मतलब कह रहा है ना कि हमें ये चीज़ पढ़ा दी पूरा इसी से आया, तो ये वाले पैसेज आई कैन से कि मतलब अगर ये किसी के उससे आया है तो प्लीज़ लेट मी नो, then I will also come to know about that you teach banking, ठीक है, for that matter. But jokes apart, let's come down to the next one. Rafael, much expected Rafael के ऊपर ना आए, और जब हम लोगों ने देखा कि videos बन रही हैं, Rafael उड़ रहा है, अंबाला की खबरें आ रही हैं, कुछ लोग कहने लगे कि हमारे छत से भी उड़ के गया, पूरी पूरी इसकी लाइव टेलीकास्ट है, वहाँ से जब से उड़ा है ना, वहाँ से लेकर जब तक लैंड नहीं हुआ, उसके बाद भी इनॉग्रेशन से लेकर थाली पूजन से लेकर फ्लैश से लेकर सब कुछ चल रहा था, ये लाइव टीवी में सब लोग देख रहे थे, ठीक है। अब आई डोंट नो, दिस इज टेकन फ्रॉम NDTV, जस्ट चिल अबाउट दिस पर्टिकुलर थिंग, टेकन फ्रॉम NDTV, ठीक है। सो एडिटेड बाय दिस पर्सन। सो इसमें कुछ अभी ऐसा नहीं था जो तुम लोगों को ना आता हो, ठीक है। ये तो वो है जो कोई भी कर ले यार, मतलब ये देखो ये क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग हैज बीन रिप्लेस्ड वन इन द पैसेज। अब मतलब घर में अगर मम्मी पापा से पूछोगे ना, मम्मी ये चार ऑप्शन है, लैम्को, लॉर्ड, डिफेंस, डसॉल्ट, बोरस्कोप, इसमें तो कौन सा नाम सुना है, तो वो भी बोल देंगे डसॉल्ट, मतलब ये कोई भी कर सकता था फॉर दैट मैटर, ठीक है। आगे चलते हैं उस और फर्दर क्वेश्चन पे बात करते हैं। somebody, somebody has requested me something, let me go through that. Hi Aditi. So okay. So next wala bhi ye expected nine space mein I have nothing to say. Then again this particular thing Lipu Lake jab aa gaya to pura hum logon ne cover kiya India Nepal relay, India China relations and all relation IR complete in the complete sense, thanks to Negi sir. Ab ye un logon ne unhone to pura aapko diagram dikha ke bilkul extend karke enlarge karke padhaya ki bhai ye area ye hai, ye area ye hai, ye area ye hai. हाँ, जहाँ से ये लिया गया है आई कैन से कि वो शायद आप लोगों ने ना पढ़ाओ, लेकिन फर्दर मैटर ये टॉपिक आपको पता है, ठीक है। सुगौली की ट्रीटी, आई रिमेम्बर हिम टीचिंग एंड आई वॉज देयर इन द क्लास, सो आई कैन से कि हाँ ये आप लोगों ने पढ़ा हुआ है। यू कैन इवन गो टू हिज प्रीवियस लेक्चर्स एंड यू विल फाइंड इट, ही इज कवर्ड इट एक्सटेंसिवली। सो अगर तुमने वो वीडियो बहुत ध्यान से पढ़ा है, वो क्लास बहुत ध्यान से पढ़ी, तो इस पर्टिकुलर पैसेज में कुछ भी नहीं है जो तुम्हें ना आता हो फर्दर मैटर, ठीक है। ये पूरा डायग्राम तुमने समझाया था। मैं जब एनलैट की भी बात कर रहा था तो मैं हमेशा से बोल रहा था नेशनल एजुकेशन पॉलिसी पढ़ लो, ये क्लैट में भी आएगा या आ सकता है, और आ ही गया फॉर दैट मैटर, ठीक है। तो आई जस्ट लाइक दिस फैक्ट दैट दे हैव टेकन दी पैसेज
from anywhere, like anywhere. They could have taken the NEP passage from even the Hindu, but they preferred to take it from down-to-earth.org.in. I don't believe you would have gone to this website to read about NEP for that matter. But yes, this came in. ये टॉपिक ऐसा था जो न्यूज़ पे चलता रहा. इवन फॉर द मैटर योर मिनिस्टर्स हैव बीन टॉकिंग अबाउट दिस पर्टिकुलर मिनिस्टर्स हैव बीन टॉकिंग अबाउट दिस पर्टिकुलर थिंग. तो ये सबको पता है, हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन के ऊपर बहुत डिटेल में डिस्कशन भी हुई है, लॉ सीखों में भी हुई है. तो अगेन ये आता है, तुम्हें आता है. एंड दिस इज फ्रॉम एनईपी डायरेक्टली. व्हाट इज द प्रपोज परसेंटेज आई कैन टेल यू. आई वॉज राइटिंग आई वॉज राइटिंग फॉर एंड फॉर दिस for a particular journal, and I just completely I took everything in this. These were given in bullet points by the government of India. ठीक है, तो ये government of India, and I've taken a session on national education policy. If you remember, you will find the answers there. ठीक है, you will. So next come down to the Indian-Pakistan tensions, always in the news. SAARC word आ रहा है, Shanghai cooperation आ रहा है, Minister of External Affairs आ रहा है, Ajit Doval आ रहा है. These are the things which I am seeing without even going through it. It's like the keywords. ठीक है, तो अगर ये सब है और द हिंदू से है तो ये तुम लोगों को पता ही होगा. हैज बीन रिप्लेस्ड, ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल. अब ये तो मतलब वो क्वेश्चन है जो मतलब तुम घर में किसी से पूछोगे तो भी बता देगा तुम. ठीक है, कि यहाँ पे क्या ऑप्शन होना चाहिए. ये कुछ भी कठिन नहीं है, मतलब जो मैं तुम्हें बताऊँ. ठीक है, नेक्स्ट अगेन फॉलोइंग नेशन इज अ पार्ट. ये फिर से वही हलवा टाइप का एक पैसेज जो कोई भी कर सकता है. ठीक है, अगर थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दिए. डोनाल्ड ट्रंप न्यूज में क्यों ना रहे, ही हैज बीन नॉमिनेटेड फॉर पीस प्राइज, नोबेल पीस प्राइज. फॉर दैट मैटर वी सीन द फोटोज कमिंग अराउंड, ही सिटिंग एंड बीइंग वेरी मच हैप्पी अबाउट दिस पर्टिकुलर थिंग. एवरीबडी कॉन्ग्रेचुलेटेड हिम, एंड दिस इज अगेन वेस्ट एशिया. इसमें जितने भी तुम्हें कीवर्ड्स दिख रहे हैं, फेलस्तीन, नेतन्याहू, ठीक है, ट्रंप, तो ये सारी चीज़ें फिर से न्यूज़ पे रही हैं. और ये जो गल्फ रीजन के ऊपर बात है, मिडिल ईस्ट के ऊपर बात है, ये सेशन कवर किया है अगेन सर ने. एंड वहाँ पे इन लोगों की टेंशन के बारे में भी तुम्हें बताया. सो इकोनॉमिक्स टाइम्स ये आर्टिकल है. एंड इफ यू हैव बीन फॉलोइंग न्यूज रिसेंटली, अब देखो यहाँ पे भी देखो, 16th August 2020, वेरी वेरी रिसेंट. ठीक है, तो ऐसा कुछ भी नहीं कोई कह सकता कि पिछले साल पढ़ा था भूल गए. ठीक है, तो ये जोन नहीं आ रहा है. ठीक है, एंड अगेन हाँ, ये थोड़े से क्वेश्चन जो थे वो थोड़े से मतलब जो ऑप्शन हैं वो लेंदी हैं. ठीक है, इसके अलावा कुछ नहीं है जो इसे डिफिकल्ट बना रहा हो, थोड़े से कंफ्यूजिंग भी है. ठीक है, वो मैं मानता हूँ, लेकिन ओवरऑल देखा जाए तो ये किया जा सकता है. लीगल रीजनिंग पे आते हैं. फोर्स मेजोर फॉर दैट मैटर COVID-19, आई हैव टोल्ड यू, एंड आई वाज टेकिंग अ सेशन, आई रिमेम्बर समबडी टोल्ड मी कि ये क्यों पढ़ा रहे हो फोर्स मेजोर, ये छोटे से बच्चे हैं फॉर दैट मैटर. बट अगेन चलो आ गया, छोटे से बच्चों के लिए पेपर में भी. ठीक है, सो ये हम लोग न्यूज़ पढ़ते रहे, बिकॉज ऑफ कोर्स मेजोर क्लॉज हमेशा न्यूज़ पर आया. और अगर आप रेंट पे रह रहे थे कहीं और आपके लैंडलॉर्ड आपसे रेंट मांग रहे थे, तो आपने पक्का इसे सर्च किया होगा. ठीक है, या आपके पेरेंट्स ने बोला होगा सर्च फॉर कोर्स मेजोर, और जो आप हैं डिफरेंट आर्टिकल्स पढ़ रहे होंगे कोर्स मेजोर क्लॉज में. सो आई रिमेंबर आई वॉज रीडिंग दिस ऑन मॉन्डे, एंड आई वॉज राइटिंग इट फॉर अ पर्टिकुलर कोचिंग सेंटर्स, द रेंट एंड एवरीथिंग, एंड इट वॉज शेड्यूल्ड टू बी फाइल अ PIL विद रिस्पेक्ट टू दिस पर्टिकुलर इशू. सो लंबा पैसेज ये मैं कह सकता हूँ, ये बहुत एक तरीके से लंबा पैसेज है. इफ आई सी यहाँ से लेकर ये खत्म हो रहा है, यहाँ पे लंबा है. बट अगेन अगर आप इसे मेन मेन अगर जो फ्रेंड्स हैं उसमें देख रहे हो, देयर इज वन साइज फिट्स ऑल फोर्स मेजोर कंसिडरेशन, ये सारी चीज़ें, और देख रहे हो कि कॉन्ट्रैक्ट का कुछ कुछ कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर है, तो ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, तो फिर आप कर लो. बिजनेस टुडे से लिया गया है मेन आर्ग्यूमेंट. लंबे देखो, ये बहुत डिस्क्रिप्टिव, बहुत लेंदी है, जो मैंने हमेशा से बोला. ठीक है, लेंदी है, लेकिन अगर आप थोड़ा सा टाइम से स्पेंड करोगे. ठीक है, ये वाला क्वेश्चन मुझे थोड़ा सा लगा, जो टाइम ले सकता था 70th वाला. इसके आगे इशू ऑफ ऑब्सिनिटी. ठीक है, अब बहुत ही रेयरेस्ट ऑफ द रेयर केसेस, या पास के पेपर में किसी ने अगर लगाया होगा तो उन्हें हिकलिंस टेस्ट मिला होगा, या जो जिन लोगों ने थोड़ा और डिस्क्रिप्टिव लेवल में पढ़ाई की उन्हें हिकलिंस टेस्ट मिला होगा. एक नॉर्मल इंसान जो एक नॉर्मल बच्चा जो पढ़ रहा है, क्लैट की तैयारी कर रहा है, वो इतने केस लॉ नहीं देखेगा. ठीक है, तुम देख रहे हो ना, फॉर एग्जांपल रंजीत देवदेशी वर्सेस महाराष्ट्र, तो मतलब इसमें व्हेन आई सी वर्सेस आई सी टेस्ट, आई सी केसेस, लॉट ऑफ केसेस फॉर दैट मैटर, टेस्ट ऑफ ऑब्सिनिटी की ये बात कर रहा है. ठीक है, सो अगेन लेकिन इसे पढ़ के सॉल्व किया जा सकता है, बिकॉज किया जा सकता है, मतलब इसमें कोई डिफिकल्ट नहीं, और बहुत छोटा सा पैसेज है.
अब देखो ये है रमानंद बाजार पत्रिका, ये थोड़ा सा टाइम लगेगा, ठीक है। हिगलिन टेस्ट, मैं मानता हूँ शायद इन लोग ये लोग ये पैसेज डालना चाह रहे थे पीजी के पेपर में, डाल दिया यूजी के पेपर में, बिकॉज सीइंग इनटू द नंबर ऑफ केस लॉस दे हैव इंसर्टेड हुआ है। बट अगेन किया जा सकता था, ये टाइम टेकिंग है फॉर द मैटर, यस, बट किया जा सकता था। इसके किसी भी आंसर में कोई इश्यूज नहीं है अगर आप टाइम लगा के इसे करोगे ना। ये वाला एलजी पॉलीमर, लाइक दिस डिटेल डिस्कशन आई दे डिड ऑन इट, ऑलवेज सेड दिस इज इंपॉर्टेंट, इवन इन द फर्स्ट सेशन व्हिच आई टुक फॉर लॉसी को, वेयर आई वाज टेलिंग अबाउट द इंपॉर्टेंट टॉपिक्स फॉर क्लैट, एंड दैट वाज लाइक 3 months बैक आई टोल्ड यू दिस विल बी इंपॉर्टेंट, प्रिंसिपल ऑफ स्ट्रिक्ट लायबिलिटी, पॉलिटिक्स पे प्रिंसिपल, एब्सोल्यूट लायबिलिटी, अगर ये आपको नहीं आता तो क्लैट पेपर वाजंट मेड फॉर यू। आई एम सेइंग इट वेरी वेरी स्ट्रिक्ट फॉर, अगर ये आपको नहीं आता ये पैसेज से जो टॉपिक्स हैं अगर आप उन्हें पढ़ने चले गए तो आपको नहीं आता। नेक्स्ट प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस ऑलवेज इंपॉर्टेंट, आई टोल्ड यू अबाउट दिस, ठीक है। आर्टिकल 14 इसके बिना इनकम्प्लीट है फॉर दैट मैटर। आई रिमेंबर रीडिंग अबाउट, आई ऑलवेज इट्स लाइक आई रिमेंबर रीडिंग अबाउट टीचिंग यू एंड रिमेंबरिंग अबाउट प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस, दिस पर्टिकुलर टर्म फिगर्स इट आउट। रामानुज सर के जो पिन पोस्ट है उसमें यह टर्म है प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस, ठीक है। एंड ये कोई भी होगा जो तुम्हें बताएगा कि क्लैट में ये चीजें सवाल पूछे जाते हैं वो जरूर बोलेगा प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस के ऊपर सवाल आते हैं, रीजन डिसीजन बायस रूल द लास्ट 2 ईयर्स वेर एवर इन विच एवर रूम और विच एवर प्लेटफॉर्म आई वॉज, आई ऑलवेज सेड कि दिस इज इम्पॉर्टेंट। एंड इनफैक्ट आई डिस्कस की एंड यू सी है ओवर हियर, कैन यू सी दिस एक्सर्प्ट टेकन फ्रॉम blog.iitleaders.in, सो यू कैन एक्चुअली सी दिस, सो ग्रेट न्यूज फॉर द फैकल्टी, ठीक है। यू हैव बीन रीडिंग आई प्लीडर्स टू, ठीक है, तो वहाँ से ये लिया गया है, ठीक है। अब थोड़ा सा आगे चलते हैं, इसकी बात करते हैं टेंशन, पालघर लिंचिंग अगेन इंपॉर्टेंट, तो इसमें कुछ भी नहीं, द हिंदू से उठाया गया, सबको ये बात पता है, ठीक है, पर नॉर्मल बिल्कुल चल रही चीज़ें, ठीक है। फिर इसके बाद आर्टिकल 19 नए पेपर में हो नहीं सकता, ठीक है, नो मतलब आई हैव टोल्ड यू इट विल बी वेरी डिफिकल्ट टू मेक अ लॉ एंट्रेंस एग्जामिनेशन पेपर विदाउट आर्टिकल 19, विदाउट यूजिंग द टर्म डिफेमेशन फॉर दैट मैटर, एंड फ्री स्पीच, सो दिस हैज बीन टेकन फ्रॉम दिस इज फ्रॉम द हिंदू यू, ये तो न्यूज़ फिर वही है जो हम लोग हर न्यूज़ चैनल पर देख रहे थे, पीछे पीछे लोग भाग रहे हैं। अगर तुमने क्रिमिनल लॉ पढ़ा है और तुमने ये दोनों टॉपिक नहीं पढ़े, क्रिमिनल कॉमन इंटेंशन और सिमिलर इंटेंशन, तो फिर क्या ही क्रिमिनल लॉ पढ़ लिया, ठीक है। तो ये बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड है, लेकिन अगेन फिर मुझे लगा कि शायद देवर ट्राइंग टू, शायद जो भी पेपर बना था वो यूजी और पीजी में थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहा था इधर उधर डालने में, पीजी में भी डाला जा सकता था फॉर दैट मैटर, ठीक है। बट अगेन छोटा सा पैसेज है और ये क्वेश्चन इसके ऊपर सबने किए हैं जो भी इन्होंने भी पास्ट ईयर पेपर्स लगाए हैं, ये टॉपिक आते रहे हैं। आई डिड अ सेशन विद आयुषी रिच अमिश्रा एंड आई रिमेंबर उसने भी इस टॉपिक के ऊपर बात की थी, ठीक है। आगे चलते हैं, आर्टिकल 20 क्लॉज अगेन this is a topic I can say that ex post facto law anybody would have read this if you are preparing for law entrance examination, kuch bhi naya nahi hai isme, sare wahi ye example bhi wahi hai which I have been telling you, theek hai ki yahi paper mein aa sakta hai, got these messages sir, ye to aapne bataya tha logical, yaar purely critical reasoning chalta ja raha hai, fir iske baad ha isme kuch ek issue hai wo deal karega, ab bridgman abhi uthayega, times of india se fir se uthaye gaye passages for that matter, covid ke upar again we can see, theek hai, down to earth etc, theek hai। तो ओवरऑल सीधे सीधी कहानी है अभी तक तो, हाँ फिर ये आ गया स्टेटमेंट अजम्पशन, ठीक है, स्टेटमेंट अजम्पशन, देन अनन्या एंड कृष्णा, दिस नीलम मैम टॉट यू ऑल दिस थिंग्स, ठीक है, आई वाज देयर इन दैट क्लास, अगर ये मीन करता है तो फिर क्या होगा, ठीक है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है जो लॉजिकल में आउट ऑफ द ब्लू आ गया, और जो अनफे क्वेश्चन छोटे थे ये सबसे अच्छी बात थी लॉजिकल की, आई वुड अटेम्प्ट लॉजिकल एनी डे बिफोर लीगल। क्वांटिटेटिव टेक्निक, राहुल सर, केपी सर, अदर मैटर, इनफैक्ट ये मैंने भी करनी सीखी है, ठीक है, टेबल चार्ट, बार चार्ट, एवरी काइंड ऑफ डी आई विच इज देयर, ठीक है। फिर ये हुआ कि क्वेश्चन ऑन दिस एंड फ्यू पीपल सेड इसमें इशू है, ब्रिजवान विल टेल यू वेदर देयर इज अ इशू और नॉट, और वट कैन बी द पॉसिबल रीजन दैट यू आर फाइंडिंग द इशू विद दिस आंसर फॉर द मैटर। नाउ आई विल स्टॉप शेयरिंग इट फ्रॉम हिमस्कोथ एंड Brijman, if you can take it over from here. Okay, sir. So I'll share my screen. Sir, can you enable screen sharing? Okay. Done. Okay. Done. Okay. Done. So.
If we will just come to the first passage only, first comprehension, which is of English. So most people are saying, many coaching centers and many people who are in this industry are saying the first question in this comprehension, basically the first question in the CLAT paper is wrong. It is wrong, it is incorrect. But if we will just go through the comprehension, basically just go through the question first, and then we will try to understand that whether it is wrong or whether it is not. So we will just go through the question. So the question is, to address the challenge of climate change, developing countries urgently require implement, there are four options. So if we will just go for where is the developing countries written in the passage comprehension. So we will just go, and then let me check developing. It is some wrong. Okay, so basically we will go to if you can see in this passage there is this developing countries written, and it is written that other strategies include early warning systems for extreme events, better water management, improved risk management, various insurance options, and biodiversity conservation. Because of the speed at which climate change is happening due to global temperature rise, it is urgent that the vulnerability of developing countries to climate change is reduced and their capacity to adapt is increased, and national adaptation plans are implemented. If we will just come to the question now, what is the first option? First option is implementation of national adaptation plans. So the answer is exactly written in the passage, in the comprehension. So this question is not wrong. Many people are claiming that this question is wrong. But it is not wrong. Exactly it is written, and there is nothing. I will say the three options are not signifying anything in the comprehension. Only one thing which is signifying in the comprehension is implementation of national adaptation plans, which is exactly mentioned in the comprehension itself. Now, if we will go to the second passage in the English section, the first question, which is basically, was a central idea being conveyed by the author in the passage above? This question is, in my opinion, incorrect. Why? Because if we will just go through the passage, what is the central idea of the passage? The central idea of the passage is about private Instagram group, boys' locker room, and what they were doing in that, and all that about macho dominance, counseling, school and parents, and all that. It is, and basically, if we will just look at that digital platform, which claimed to have zero tolerance, it is very less mentioned about digital platform. Basically, two or three lines. But the answer is what they are suggesting in this question is that modern social networking platform must take the lead in regulating young people from using these platforms for sexual abuse. There is nothing in the comprehension which we can infer as exactly the central idea of the passage. What should be the central idea of the passage? You can say that it is significant to educate children and youngsters about gender equality. Why? Because it is mentioned about this toxic masculinity, macho dominance, and all that terms. So you can say that this can be the central idea. But modern social networking is very less mentioned in the passage. Okay, the boys locker room incidents happened on Instagram, but it doesn't mean that the central idea of the passage is that. The central idea is about the gender parity. So the point is that the option A is incorrect, and in my opinion, the option has to be B. So in my opinion, this question number 6 is incorrect. And now if we will just come to the this CAT passage. So the question number 11 is there, which many people are saying this is incorrect. If I'll say, which of the following suggests a synonymous meaning to the word providence and crescendo respectively? Point is that if we will just google it, so point is that providence, we cannot relate providence to nemesis. We can't. But crescendo and apex is same. Crescendo is also the topmost level of sound, and apex, we all know that apex court is Supreme Court, the topmost level of court. So definitely crescendo is apex. And providence, and the second option, zenith, neither cannot be, because one is above and one is low. Providence is not low, and laxity, prudence is not that.
short sightedness upsurge is not that. So obviously the answer is A. And why I am saying A is not based on the option, based on the I derive it from the option, but I didn't, basically you can derive it from the option, but I didn't derive it from the options. I knew that providence can also be mean nemesis. That is particular, if you will go, if you will search, there is particular, if I'll say, a passage regarding this, how providence and nemesis are related in the Oxford Dictionary. I knew about this because I wrote some research paper around that. But point is that apex, you can easily relate apex and crescendo exactly. So if you will just go by the option method also, the option A is right. So the point is that this question is not incorrect as it is claimed by many, many people. So if we will just now come to GK. So question number 35 in GK. The 35 question is basically what I am saying. 35 question is, under the National Infrastructure Pipeline, the government plans to invest more than rupees 102 lakh crore on infrastructure project by 2024 and 25. The center states, basically it is, the question is asking that what is the ratio of expenditure by center, states and the private sector. If you will just Google search, the exact answer you will receive is 39, 39, 22 is the exact, but the point is that it is percentage. Okay, the answer in my, this question is in my opinion incorrect, but there can be this logic behind that, because when you will search, it will show percentage, and this is about, they are asking about ratio. So point is that, but yes, 34, 33, 33 cannot be the right answer, because state and center are at parity, and not state and what I will say, state and private sector. So 34, 33, 3 cannot be right. So the point is that this question is also incorrect, because the exact answer has to be 39, 39, 22. And now if we will come to the question, which basically in the UAE relationship to Defense Minister, National Education Policy, Pakistan. Okay, so the question is about that, it is about basically the comprehension about UN-Israel deal, peace deal. And there is this question. Following? No, which of the following? The question is 63. Which of the following is not a direct impact of peace deal in the Middle East region? Many people are saying this question is incorrect. But let's go through the options. Not going through the comprehension, just go through the question and then yes. Which of the following is not a direct impact of the peace deal in the Middle East region? The deal smoothens the UAE's international campaign to be seen as a beacon of tolerance in the Middle East. Definitely. If we will not go through the comprehension, it just apply our common mind and reasoning. Obviously, UAE's ka jo Middle East mein tolerance ka level hai, wo badega. Kyunki agar hum Israel ko dekhen, wo Palestine ka jo bhi Israel ka issue hai, because of Muslim country and it is a Jew country. And UAE, as we all know, it is predominantly Muslim country. So agar UAE ka jo scene hai, वो इसराइल के साथ सही हो रहा है, तो ऑब्वियसली वो टॉलरेंस के तरीके से तो देखा ही जाएगा कि मिडिल ईस्ट में यूएई इमर्जिंग एज अ बेकन ऑफ टॉलरेंस. सेकंड ऑप्शन इज इट पुट्स द यूएई एज लीडर इन अ रीजनेबल पावर डायनेमिक्स. ऑब्वियसली गल्फ अरब स्टेट्स में अगर यूएई जाके इसराइल से अपना संधि कर रही है और बाकी सब अरब स्टेट्स से उसके रिलेशन सही है, तो ऑब्वियसली उसका रीजनल पावर डायनेमिक्स में थोड़ा सा लैडर ऊपर हो जाएगा. अगर मान लो इंडिया और पाकिस्तान का कल को समझौता हो गया, दे आर बैक ऑन नाइस टर्म्स एंड ऑल, तो ऑब्वियसली इंडिया का थोड़ा सा स्टेचर तो ऊपर हो ही जाएगा, बिकॉज नाउ इट हैज नॉट टू फोकस ऑन पाकिस्तान एंड ऑल इशूज, इट हैज जस्ट टू फोकस ऑन चाइना बेसिकली फाइल से. तो ऑब्वियसली इसको जीके के क्वेश्चन की तरह मत लो, इसको लॉजिकल रीजनिंग यू कैन से. एंड द डील गिव्स नेतन्याहू अ डोमेस्टिक बूस्ट. ऑब्वियसली अगर हमारे पीएम मोदी का पाकिस्तान के साथ या फिर इमरान खान का फाइल से इंडिया के साथ सब सही हो जाता है, तो डोमेस्टिक मार्केट में उनका बूस्ट होगा ही, और वो कह सकते हैं कि हमारे संबंध इनसे अच्छे हो गए, बॉर्डर पे इंसर्जेंसी नहीं है, वो सब भी नहीं है, सब कुछ. तो ऑब्वियसली अगर हम बात करें तो पीएम नेतन्याहू के अगर यूएई के साथ संबंध अच्छे हो रहे हैं, रिलेशन अच्छे हो रहे हैं, तो ऑब्वियसली उनको बूस्ट मिलेगा. एंड ऑप्शन डी, द डील मार्क्स अ हिस्टोरिक डे एंड अ सिग्निफिकेंट स्टेप टुवर्ड्स पीस इन द मिडल ईस्ट. वी कैन
direct impact. All the three options are direct impact, and it is not a direct impact. So this question is exactly correct and not incorrect, as claimed by many people. And now we will come to the questions which I think if we will just, legal reasoning is perfect. Legal reasoning, I don't have any issue with legal reasoning, obviously, because it is nice questions. Most of the questions were covered in our mocks and all. Most of the topics were also covered in our mocks and all. So this comprehension is about work from home. Work from home, which basically if I will just cover it in crux, ये बोलता है कि IT companies work from home culture इतना पड़ गया है कि IT companies अपना work from home को ही pandemic के बाद भी यही बनाना चाहती हैं और इससे क्या होगा कि जो टेक्नोलॉजी इस कंपनी के क्या कहते हैं स्पेस है बेसिकली तो वो ज्यादा यूज नहीं करेंगे एंड ऑल दैट और फिर को वर्किंग स्पेस बिकॉज क्योंकि सभी के अपार्टमेंट में इतना स्पेस नहीं होता है कि दैट दे कैन वर्क देयर एंड ऑल तो ये है बेसिकली ये क्वेश्चन तो अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो द क्वेश्चन इज बेसिकली question number 123 associated benefit it will save commute time definitely if you are working from home it will definitely save commute time the city's land can use more efficiently yes it can be used more efficiently because now the IT companies if they will shift to basically just work from home then yeah better distribution of activities would be associated with the third option is that better distribution of activities public space safe ho jayenge street safe ho jayengi aur unlawful activities nahi hongi we can't say that the white collar crime street pe nahi hota hai file se to white collar agar people hain wo apne ghar se kaam kar rahe hain to isse street safe ho jayegi isse koi logical reasoning hi nahi baith rahi hai theek hai to agar aap work from home zyada badh jayega benefit badh jayega new culture ka to street thodi safe ho jayegi street ka relation hi nahi hai koi logical correlation hi nahi hai so this question is also also wrong because it is suggesting all of the above but option c cannot be a benefit of the new culture and now if I will come to let's say quantitative aptitude point is that this is the major 146 to 150 question this comprehension this basically set of questions people it is there are if you this is major if I'll say major problem in this paper itself because all of the questions irrespective of one or two questions are okay are right there is not any mistake but if we will just go through these questions these are if I'll say are in can be said as incorrect and ambiguous because why because if we will say there radius is important in this question and there can be two radius which can be inferenced अब द पॉइंट इज दैट आप किस रेडियस से निकालोगे और किस रेडियस से अब पॉइंट ये है जो इनके तीनों आंसर हैं ये जो 149 150 और 148 ये तीनों उन्होंने दूसरी रेडियस से निकाले हैं और उसका राउंड ऑफ किया है तो वो ये भी बोल सकते हैं कि हमने दूसरी रेडियस यूज करना था एंड फिर उससे सही हो जाता 146 एंड 147 आर डेफिनेटली इनकरेक्ट 148 49 50 दे कैन से That हमने दूसरी रेडियस से निकाला था तो इसलिए ये क्वेश्चंस इनकरेक्ट नहीं है और दे कैन बेसिकली ये क्वेश्चन हट भी सकते हैं और ये क्वेश्चन नहीं भी हट सकते हैं बिकॉज देयर इज सर्टेन एम्बिगुइटी नॉट इनकरेक्ट बिकॉज अगर आप दूसरे रेडियस से निकालेंगे तो ये आंसर निकल जाएंगे एम्बिगुइटी है इनकरेक्ट नहीं है ओवरऑल क्या है ओवरऑल दो या तीन क्वेश्चन ऐसे हैं एक जीके में एक इंग्लिश में है एक लॉजिकल रीजनिंग में है जो गलत है बाकी पूरा पेपर सही है और ये सेट जो है तो कुल मिला के अगर मैं बात करूं 5 या 6 क्वेश्चंस होंगे जो हटाए जा सकते हैं और उनमें से भी कुछ क्वेश्चंस ऐसे होंगे जिनमें वो शायद एफआईएल से कुछ ऐसा रीजनिंग है एक्सप्लेनेशन दें जिससे वो भी ना हटाए पर हाँ कुछ क्वेश्चंस एक दो डेफिनेटली हटने वाले और मैथ के तो एक दो ये शायद सेट भी जा सकता है और इसके डेफिनेटली एक दो क्वेश्चन जाएंगे अगर लोग इस पे बेसिकली ऑब्जेक्शन उठाएंगे तो यही पूरे पेपर का इनका और मेरे हिसाब से जो कि मैंने इतने पेपर देखे हैं पिछले ये सबसे सही पेपर था इन टर्म्स ऑफ
कि गलत कितने थे सही कितने तो थे, क्योंकि पहले 10-12 तो क्वेश्चंस गलत, डेफिनेटली कुछ ना कुछ गलत होता था कि दो क्वेश्चन दो आंसर एक जैसे लग रहे हैं या फिर ऐसा तो, पर इस बार इतना नहीं था, ग्रामर मिस्टेक नहीं थी, इफ आई से स्पेलिंग का कोई एरर नहीं था ऐसा कुछ बड़ा, तो यही सब इस पूरा पेपर में था, तो ये काफी स्मूथ था पेपर, मतलब इन कंडक्शन फाइल से, बट या सो बट इट वाज लेंथी सो इट वाज लाइक दैट सर। रिस्पॉन्ड यस सर। आई थिंक दैट यू फिनिश विद द डिस्कशन। यस सर। ओके So that being said, and it was all about the paper, and happy to share that. Go back again, try to solve all those who are preparing for next year's CLAT. Go to Project Maverick, go to the mock section, try to solve them. It will help you. That will help you get ahead of the competition. I know it's quite early. This year's CLAT just got over, but to the people who are preparing for CLAT 2021. No time is right to prepare, but this is the time we are talking in. And we're there with you, and hopeful. I'm hopeful that most of you will crack this paper with come up with flying colors. The inputs have been great. People have been texting me, so after checking me with the answer, sir, we are receiving. Some are saying 100, some are saying 102, and I will only believe once the merit list is out there. Okay. Till then, take care and enjoy for a while. All those preparing for next year, get set, go. Take care, everyone. Thanks, Brijman, for joining us today. Thank you, sir.